हेलो दोस्तों, वेलकम टू गोडाज इन्फोटेक। आज हम खेलेंगे अमेज़न के रेफ्रिजरेटर सैमसंग रेफ्रिजरेटर क्विज़। तो उसके लिए 3 लाइन्स पे क्लिक करना है और फन जोन में क्लिक करना है दोस्तों। और आपको थोड़ा सा ड्रैग करोगे तो ये मिल जाएगा सैमसंग रेफ्रिजरेटर क्विज़, जिसमें आप 10,000 तक की जीत सकते हो। क्लिक ऑन इट और स्टार्ट करते हैं दोस्तों। स्टार्ट। और पहला क्वेश्चन, ब्रांड इंडिया 5 in 1, ये सैमसंग ऑप्शन नंबर 1। फिर है दोस्तों ये ऑल ऑफ दी एबव, हाँ या ऑल ऑफ दी एबव ऑप्शन नंबर डी है। नेक्स्ट है दोस्तों ये ऑप्शन ट्विन कूलिंग प्लस ऑप्शन नंबर सी। और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये खुद ही यूज़ कर रहा हूँ। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 20 years +1 कंप्रेसिव थिंग्स। तो ये थे पाँचों पाँच क्विज के आंसर। बैक करते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक बटन जरूर से क्लिक करना। गुड लक दोस्तों।